बसमिल नमदूस आला रसूल करीम अकम्म प्यारे दोस्तों नाफी चैनल में आपको खुश आमदीद मेरा नाम मोहम्मद एहसानल सजाद है और सिलसिले सैरत नबी सल वसम की इस वीडियो में हम नबी करीम सल्ह वसलम के अमजद और अब्लाम्बिया हज़रत इब्राहीम खलील आल सलासलम के आबावाद और सिलसले नसब के बारे में जानेंगे हज़रत इब्राहीम इब्राहीमाम अरब मस्तारबा और अदनानी अरबों के मूर से आला हज़रत इसमाइल आलाम के वाले थे इससे पहले की चंद वीडियोज़ में हमने अरब बायदा और अरब आरबा की कुछ तफसील देखी थी और फिर अरब आरबा यानी कहतानी अरब के कबाइल और उनकी शाखों के बारे में पढ़ा था इस वीडियो से हम अरब मस्तारबा की तफस शुरू करेंगे जिसमें नबी करीमल वा कबीले क्रैश भी शामिल है लेकिन मुनासिब था कि उससे पहले हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जद्द अमजद हज़रत इब्राहीम का सिलसिल नसल और उनके कुछ हालात जान लें अब हम आते हैं अपने मौजू की तरफ दोस्तों कसीर कसर रमतल ने अलविदाया व नहाया में अह किताब की कुतुब के हवाले से लिखा है कि हज़रत आजम की उम्र मुबारक तकरीबा हज़ार साल रही और जब इनके फर्जंद काबिल ने अपने भाई हाबील को कत्ल किया तो अल्लाह ताला ने इन्हें बदले में हज़रत शीश शीशलम अता फ़रमाया उस वक्त हज़रत आदम की उम्र 130 साल थी और अल तारीख़ ने ज़िक्र किया है कि आदम की वफ़ात के वक्त इनकी औलाद की तादाद तकरीबन चार लाख को पहुँच चुकी थी आदम के फ़र्जंदरत शीशलम को भी अल्लाह ताली ने नबूत से सरफराज फरमाया और जब हज़रत आदम की वफ़ात का वक्त करीब आया तो इन्होंने अपने बेटे हजरत शीश को वसीयत और नसीहत फरमाई और अपने बाद एक बड़े तूफ़ान के वक़ू की पेशन गोई भी फरमाई और कहा जाता है कि आज तमाम लोगों के नस्ब हजरत शीश शीशलाम पर इंतहा को पहुँचते हैं क्योंकि इनके अलावा बाकी औलाद आदम बिल्कुल ख़त्म हो गई थी आलम दोस्तों जब हजरत शीश के यहाँ इनके बेटे अनोज की पैदाइश हुई तो हजरत शीश की उम्र एक साल थी और हजरत शीश इसके बाद 800 साल ज़िंदा रहे फिर अनोज के यहाँ कैनान पैदा हुए और जब कैनान की उम्र 70 साल हुई तो उसके यहाँ महलाईल लड़का पैदा हुआ और कैनान उसके बाद 840 साल जिंदा रहे और इस दौरान बहुत सी औलाद हुई महलाईल ही वो पहले शख्स हैं जिन्होंने जंगलात का कला कमा करके शहरों और किलों की बुनियाद डाली और इन्हीं ने शहर बाबिल और शहर सूसा को आबाद किया बाबिल और सूसा दुनिया के कदीम तरीन शहरों में से हैं बाबिल के खंडरात बगदाद के जनूब में हिला शहर के अतराफ में पाए जाते हैं जबकि सूसा के खंडरात ईरान के सूबह खुजिस्तान में हैं जहाँ अब शूश नामी शहर है ये शहर दरियाए दजला के मशरक में इराक़ की सरहद के करीब है इस शहर में हजरत दानियाल दान्याल्लाम का मकबरा है जहाँ मशहूर है कि इसमें हजरत दानियाल दान्याल्लाम मदफून है व्लम महलाइल के यहाँ यारद की पैदाइश हुई और फिर यारित के घर उखनो पैदा हुए और उसके बाद और भी बहुत सी औलाद हुई मशहूर अकवाल के मुताबिक यही उखनो हजरत इदरीसम थे कुरान पाक में भी इनका तस्करा मौजूद है हज़रत आदम और शीश अलीसलम के बाद सबसे पहले नबूत इन्हीं को अता हुई अलामा इपने हाथ जिक्र करते हैं कि दुनिया का पहला शख्स जिसने कलम के साथ लिखा वह हज़रत इदरीसम ही हैं इन्होंने हज़रत आदम की ज़िंदगी के तीन सौ आठ साल देखे इनके यहाँ एक लड़का मतुशालख पैदा हुआ और इसके अलावा दीगर औलाद ने भी जन्म लिया मतुशालख ने नौ सौ उनत्तर साल की उम्र पाई और तूफ़ान नूर रोनमा होने से एक हफ्ता पहले इनकी वफात हुई इनका एक बेटा लामिक था जिनके यहाँ हज़रत नूसम पैदा हुए हज़रत नूसम की पैदाइश हज़रत आदम की वफात के एक सौ छब्बीस साल बाद हुई और दोस्तों ये सब पहले किताब की क़ुतुब से लिया गया है लिहाजा इसके महफूज़ होने में बिलाशुबा ख़ा और गलतियों के इम्कान हैं सही बुखारी में हज़रत इब्ने अब्बास रजील्ला से मरवी है कि हज़रत आदम और नू आम के दरमियान दस जमाने थे और सब इस्लाम पर थे इसी तरह नूसलम और इनकी कौम का कुरान पाक में भी मुतद मकामात पर मुफसिल तस्करा है तूफ़ान नू से पहले आप्लाम अपनी कौम में साढ़े नौ सौ साल रहे जैसे कि कुरान पाक की सुरान कबूत की आयत नंबर चौदह में है और हमने नू असलाम को उनकी कौम की तरफ भेजा तो वो उनमें पचास बरस कम हज़ार बरस रहे फिर उनको तूफ़ान के अज़ार ने आप पकड़ा और वो ालिम थे और इसी तरह बाज़ रवायात से मालूम होता है कि तूफ़ान के बाद नू आम साढ़े तीन सौ साल ज़िंदा रहे वल्आलम तूफ़ान से बचने वालों में आपके तीन बेटे भी शामिल थे जिनके नाम साम, हाम और याफिस थे और अमामा तिबरी ने गर्क होने वाले को हज़रत नू आम का चौथा बेटा लिखा है और उसका नाम कना बताया है इन्हीं तीन बेटों की नस्ल दुनिया में बाकी रही जैसा कि सूरह साफ़ात की आयत नंबर 77 में हज़रत नूसम के बारे में इर्शाद है और उनकी औलाद को ऐसा किया कि वही बाकी रह गए इस आयत के जेल में तफसीर अबिन कसीर में है कि हज़रत रमत आ फ़रमाते हैं कि तमाम लोग हज़रत नूसम की औलाद में से हैं और तिरमिजी शरीफ की एक रिवायत है कि रसूल वसल्लम ने फरमाया साम अरबों के जदमजद हैं और याफिस रूमियों के और हाम हबशियों के इस हदीस में रूमियों से मराद रूम अव्वल यानी यूनानी हैं जो यूनान बिन याफिस बिन नू की तरफ मंसूब हैं हज़रत सईद बिन मुसीब रहत का फरमान है कि हजरत नूसम के एक लड़के शाम की औलाद से अरब फारस और रूमी हैं और याफिस की औलाद से तुर्क, सकालबा और याजूज माजूज हैं जबकि हाम की औलाद से किप्ती, सुडानी और बरबर कबाइल हैं वल्लम साम बिन नूह के पांच बेटे थे जो इलाम इरम अरफक्शात लाउद और आशूर पर मुश्तमिल थे इनमें इरम बिन साम को तमाम अरब बायदा का बाप कहते हैं जिसमें कौम आद और कौम समूद वगैरह शामिल हैं इन अवाम का जिक्र मैं शुरू की वीडियोज़ में कर चुका हूँ अरफकशात का बेटा शालिफ़ था और शालिफ़ के बेटों में आबिर था इन्हीं आबिर के बारे में मशहूर है कि ये हजरत हूद थे इनके दो बेटे थे यक्तान और फ़ाल यक्तान के बारे में बाज़ कहते हैं कि यही कहतान था जिसको तौरात में यक्तान कहा गया है और ये कहतानी अरबों का जदमजद है जबकि फ़ालग जो बाज़ जगहों पर फ़ालग फ़ालिज या फलीह भी आया है इसकी नस्ल से अरब मुस्तारबा हैं फ़ालग का बेटा राऊ राउ या अरू था अर्गू का बेटा शाहरुख था और शाहरुख का बेटा नाहूर था और ये हज़रत इब्राहीम के दादा थे नाहूर के बेटे का नाम तारह था और तारह के तीन बेटे थे जिनमें अबुलम्बिया हज़रत इब्राहिम आलाम के अलावा हारान और नाहूर थे आरान हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के वालिद थे और दोस्तों हज़रत इब्राहीम की औलाद में सबसे बड़े हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम थे और यही अरब मुस्तारबा के मूर से आला है अदनानी अरबों के जद्द अमजद अदनान इनके बेटे कैदार की नस्ल से थे इसके अलावा इब्राहीम की जोजा हजरत सारा से दूसरे बेटे हजरत अलैहिस्सलाम थे जिनके दो बेटे यसू और हज़रत याकूब थे हज़रत याकूब आलाम को इसराइल भी कहते हैं और इनकी औलाद बनी इसराइल कहलाई इसके अलावा हज़रत इब्राहीम की तीसरी जोजा खतूरा से आपके मजीद छः बेटे भी हुए जिसकी तफसील में मैं इस वक्त नहीं जाऊंगा तो दोस्तों ये हज़रत इब्राहिम आलाम के अजदाद का ख़ुलासा था हज़रत इब्राहीम हज़रत नूसम की दसवीं नस्ल थे इसी तरह नूसम आदमी की नौवीं नस्ल थे इस तरह इब्राहीम से आदम तक कुल उन्नीस पुष्टें हुई। बाकी बेहतर जानता है दोस्तों इसके साथ ही मैं आज की वीडियो का अतितमाम करता हूँ इससे अगली वीडियो में इन शाह हम इब्राहीम के कुछ हालात जानेंगे और जिन जिन ममालिक में इन्होंने सफ़र किए उसका जग्राफिया देखेंगे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर इस बारे में आपके जहन में कोई सवाल हो तो बिला झिझक कमेंट में पूछ सकते हैं इन जरूर जवाब दूंगा। दोस्तों इस वीडियो को दूसरों तक पहुंचाने के लिए शेयर ज़रूर कीजिएगा और जिन लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो मजीद वीडियो से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें इसके साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ असल वरि वा